स्विफ्ट डिज़ायर 2018। ये गाड़ी 2,74,753 चली। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। स्टार्ट नहीं होने का रीज़न पूरा चेक कर लिए। चेक करने के बाद में इसके अंदर इंजेक्टर्स का प्रॉब्लम है। 4 के 4 इंजेक्टर प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। 4 इंजेक्टर पूरे सर्विस को दे दिए। सर्विस होने के बाद में ला के फिट करे तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। इसका ईसीएम भी मैं पहले ही चेक करके बोला कि ईसीएम इसके अंदर प्रॉब्लम है और इंजेक्टर भी उसको पूरा नए डालो या तो उसको रिपेयर कराओ। ईसीएम नया नीड टू रिप्लेस करना है। पहले इंजेक्टर डालने के बाद में गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। ये जो ईसीएम P0 है ना, ये ओरिजिनल यानी गाड़ी का ईसीएम है। अब ये AMT का है, वो AMT का है मैनुअल ट्रांसमिशन। ये AMT का है P1, यानी ये ईसीएम ये AMT का है यानी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का है। ये कंपनी वाले यानी बाहर जो स्पेयर पार्ट्स बेचने वाले वर्कशॉप वाले यानी तकरीबन बहुत से लोग यानी इसका P0 का बदल यानी उसका जो रिप्लेसमेंट में कंपनी यानी पार्ट नंबर इसका P1 बोल के बता रहे हैं, मगर ये रॉन्ग है। मगर ये इसका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आता ये ईसीएम। मैं बोले तो नहीं वो वही आता। बोले तो ठीक है, बल्कि मैं क्या करा, पहले दिन पूरा चेक कर लिया कि पूरा जो चाबी की लाइट ब्लिंक हो रही, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। इसको पूरा चेक कर लिए। ये जो इसका जो पासवर्ड है ना, आधे घंटे में एक बदल जा रहा है पासवर्ड। इसका DTC भी देख सकते हैं यहाँ पे। DTC पूरा है यहाँ पे 20 डिजिट का, यानी ये इसका जो पासवर्ड 8 नंबर का है, ओल्ड और न्यू। और ये जो चाबी की लाइट यानी ब्लिंक कर रही और चाबी का प्रोग्राम हो रहा, फिनिश हो रहा, मगर एक्सेप्ट नहीं कर रहा। यानी मतलब यानी चाबी की लाइट नहीं जा रही, गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही। ये ईसीएम इसका नहीं होता। मैनुअल ट्रांसमिशन में जाके प्रोग्राम करने के बाद में एक्सेप्ट कर रहा, मगर यानी प्रोग्राम कंप्लीट बोल के बता रहा, मगर प्रोग्राम कंप्लीट नहीं हो रहा। अब यहाँ पे जो 8 बजे तक टाइम ख़त्म हो गया है। अब ये P1 का है। रात के 9 बजे से 8 बजे तक जो टाइम इसका जो स्टॉप है ना, फिर दूसरे दिन सुबह में P1 का ईसीएम फिर उसको प्रोग्राम करे। मैनुअल ट्रांसमिशन में गए तो नहीं हुआ, उसको AMT में गए तो जाके स्टार्ट जो प्रोग्राम एक चाबी का प्रोग्राम कंप्लीट बता रहा। अभी गाड़ी स्टार्ट हो गई। अभी AMT में जाके प्रोग्राम करने के बाद में गाड़ी स्टार्ट हुई। ये चेक इंजन लाइट नहीं जा रही, यानी इसके अंदर ये मैनुअल ट्रांसमिशन है। और ये जो ईसीएम थोड़ी देर अब ये ईसीएम दिख रहा ना यहाँ पे P0, फिर दूसरा सेकंड टाइम हम लोग दूसरे दिन फिर नया ईसीएम दूसरा बदला है, यानी P0। ये जो मैनुअल ट्रांसमिशन में ही लगता, AMT का AMT में लगता। इसको पासवर्ड फिर बदल गया। रिप्लेस ईसीएम कर रहे हैं यहाँ पे। अभी रिप्लेस ईसीएम हो रहा है, चाबी की लाइट ब्लिंक हो रही। इसका जो प्रोग्राम पूरा यानी ईसीएम बदलने पे हर एक काम करना, इसको रीड एंड राइट करे तो भी काम होता था यहाँ पे। मगर ओरिजिनलिटी जो काम यानी कंपनी में कैसा होता है, इसको वैसा कर दिया। अभी AMT मैनुअल का रहे तो मैनुअल में करना, AMT का रहे तो AMT में करना। इसको DTC यानी इंजेक्टर कोडिंग कर लिए। ABS रहे तो विथ AC इंजेक्टर कोडिंग और मास्टर फ्लो का और पावर स्टीयरिंग का और ये सब पूरा और मीटर, इसको पूरा एक साथ में करने के बाद में एक करने के बाद में हर चीज़ का प्रॉब्लम हुआ। यानी इसको गाड़ी भी स्टार्ट हो गई, चाबी की लाइट रुक गई वहाँ पे, गाड़ी स्टार्ट हो गई। अभी गाड़ी स्टार्ट यानी इसका प्रॉब्लम सॉल्व। यानी ईसीएम बदलने के बाद में यानी हर चीज़ का इसको प्रोग्राम करना बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं होता तो आपको पावर स्टीयरिंग काम नहीं करती, किलोमीटर रीडिंग भी चेंज नहीं होता, DTC भी देख सकते, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, नो DTC है। यानी इसको विथ ABS विदाउट ABS इसके अंदर जाके यानी पूरा एक्टिवेशन करने के बाद ही ये गाड़ी होता कंप्लीट। यानी गाड़ी पूरा रोड टेस्ट कर दिया, गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। थैंक्स फॉर वॉचिंग।